तो गाइस देखो भाई। तो गाइस भाई लगा रहे हैं रेस, दोनों भाई रेस लगा रहे हैं गाइस। देखो गाइस भाई भाई तो कुछ बड़ा आगे निकल गया गाइस, भाई ने रेस लगा रखी है। भाई आगे निकल गया था। तो गाइस भाई की बाइक लेके हम आ गए। तो भाई बोलने लगा भाई उस दिन हमने इस बाइक की सिलेंसर नीचे से कटवाया था ना, जो आपको दिखाया था। तो आज भाई बोल रहे हैं कि इस बाइक का कटवाना है। देखते हैं भाई क्या होता है, देखो अगर कटता है या नहीं कटता है, क्या होता है देखते हैं। कोई बात नहीं, आज ये झुका लगा, उस दिन तुमने झुकाई थी ना। झुकानी पड़ेगी। नहीं स्टैंड फिर भी हटाना पड़ेगा, ये इसे झुका भी, इसके स्टैंड पर खड़ी करके ना झुका लियो। देखते हैं क्या होता है। ये रहा, हाँ तो भाई देखो भाई की बाइक का सिलेंसर है भाई, भाई की दिल में धक धक हो रही है। देखते हैं भाई। और मेरी बाइक की बैटरी हो गई थी थोड़ी डाउन, तो भाई मेरी बाइक ने चालू ही खड़ी कर रखी है। कोई लेके भाग जाए यार इसको। बस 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 बाइक नहीं, होल थोड़ा भी बाकी। बस बस देखो भाई स्टार्ट करके जरा। सही है भाई, सही है। तो गाइस हमने भाई की बाइक का सिलेंसर कटवाया, लेकिन वो मज़ा नहीं आया। भाई ने सिलेंसर भी कटवाया लेकिन वो मज़ा नहीं आया जो मज़ा कि भाई हमारी बाइक में आ रहा था। भाई ने, चलो देखते हैं भाई क्या होता है, आगे चलते हैं। निकलते हैं यहाँ से भाई। तो गाइस देख सकते हो आप भाई, बंदा भाई बंदा वो भाई पड़ी भगा रहा है भाई बंदा। देखो भाई गाइस।
बंदा भाई। चलो तो भाई चलते हैं भाई, भाई को पेट्रोल डलाना है, तो इस भाई को भी पेट्रोल डलाना है। कहाँ पे है भाई, कहाँ पे जाल जाए? हाँ तो चलते फिर राइड पे निकलते हैं यहाँ से, पेट्रोल डला के भाई। चलो भाई चलो। तो भाई बहुत स्पीड में होना। तो भाई चलते हैं।